أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيداتنا فاطمة وسيداتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين عليه السلام وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وصلي عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. خواتین حضرات, آپ تمام لوگوں کو خوش آمدید کہتے ہیں. آج کی رات ایک بہت بڑی, بہت خوبصورت اور ایسی رات کہ جس رات میں اللہ سبحانہ وتعالی ہماری دعاؤں کے اوپر, ہماری تمام التجاؤں کے اوپر اپنی قبولیت کی مہر لگاتا ہے. آج کی وہ رات ہے کہ جس رات آقا دو جہان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گلشن میں وہ پھول کے جس کے بارے میں آپ خود ارشاد فرمایا کرتے تھے کہ کسی بھی دور کا شخص اگر اپنے وقت کے, اپنے آخری امام کی معرفت کے بغیر اگر مر گیا تو گویا اس نے جہالت کی زندگی گزاری. خواتین و حضرات, آج ان کی آمد کا دن ہے. صاحب اصل الزمان اجل اللہ تعالیٰ فرجہ شریف کی آمد کی رات. اس گلشن کے اندر وہ خوبصورت وہ پھول کھلا کہ جس کا صدیوں سے, 1100 سالوں سے ہر انسان کو, ہر شخص کو جو معرفت رکھتا ہے, جو محبت رکھتا ہے اہل بیت اطہار سے, ان کو ان کا انتظار ہے. اپنے آج کی یہ جو آج کی شب ہے بہت اہم ہے. سب سے پہلے تو ہم شکر گزار ہوں گے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات کا. سب سے پہلے اس کا جتنا شکر ادا کریں, جس قدر اس کی شکر گزاری کریں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہمیں یہ سعادت بخشی کہ یہ رات ہمیں عطا کی, یہ رحمتوں برکتوں کی رات ہے اور شب قدر کے بعد یہ افضل ترین رات ہے کہ جس کا مسلمان انتظار کرتے ہیں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اس میں ایسا تحفہ عطا کیا کہ جس تحفے کی معرفت ہم مانگتے ہیں اپنے رب تعالیٰ سے. کچھ اشعار امام زمانہ اجل اللہ تعالیٰ فرجہ شریف کی ذات کے حوالے سے جناب محسن نقوی صاحب کی بہت ہی خوبصورت اشعار. اینڈ وین آئی واز تھنکنگ, میں بہت سارا لٹریچر پڑھا, بہت سارے اشعار پڑھے, بہت سے نظمیں پڑھی, مگر مجھے یوں لگا کہ یہ آپ کے ساتھ ضرور شیئر کرنا ضروری ہے آج کی رات. اور الفاظ کچھ اس طرح سے محسن نقوی صاحب کے کہ ہے کون جس کی دونوں جہاں کو ہے جستجو, ہے کون جس کی دونوں جہاں کو ہے جستجو, ہے کس کا نام مہر نبوت کی آبرو, کس کے وجود سے ہے دو عالم میں ہاؤ ہو, بہتی ہے کس کے اذن سے سانسوں کی آبجو, غیبت کسے ملی ہے خدا سے قریب کی, غیبت کسے ملی ہے خدا سے قریب کی, خیرات کون بانٹ رہا ہے نصیب کی. اب اس رات کے حوالے سے کہ یہ رات ہے نجات بشر کی نوید بھی, یہ رات ہے بہشت بری کی کلید بھی, یہ رات سعد بھی ہے سراج سعید بھی, یہ رات رات بھی ہے مگر صبح عید بھی, یہ رات رات بھی ہے مگر صبح عید بھی, اس رات میں رواں ہے سمندر خیال کا, آ تذکرہ کری ذرا نرگس کے لال کا, اے فخر ابن مریم و سلطان فکر ہو, تیرے کرم کا ابر برستا ہے 400, تیرے لیے ہوائیں بھٹکتی ہیں کو بکو, تیرے لیے ہی چاند اترتا ہے جو بجو, پانی تیرے لیے ہے صدا ارتعاش میں, سورج ہے تیرے نقش قدم کی تلاش میں, اے آسمان فقر بشر وجہ ذوالجلال, اے منزل خرد کا نشاں سرحد خیال. اور کیا خوبصورت سوال کیا ہے محسن نقوی صاحب نے کہ رکھتا ہے مسترب مجھے اکثر یہی سوال, رکھتا ہے مسترب مجھے اکثر یہی سوال, رکھتا ہے مسترب مجھے اکثر یہی سوال, جب تو زمین و اہل زمین کا نکھار ہے,
जब तू जमीन और अहले जमीन का निखार है, ईसा को क्यों फलक पे तेरा इंतजार है। तू मरकजे जहां भी शहे जिब्राइल भी, दुनिया का मोहतसब भी हमारा वकील भी, दुनिया का मोहतसब भी हमारा वकील भी, तू अक्ल भी जनू भी जमालो जमील भी, पर्दे में है वजूद खुदा की दलील भी। दुनिया तेरी मिजाज समात का नाम है, दुनिया तेरी मिजाज समात का नाम है, महशर तेरे जहूर की साथ का नाम है। और ए बागे अस्करी के मुकद्दस तरीन फूल, ए काबाए फरूए नजर किबलाए उसूल, अहम से कर खिराज दिलो जान कभी वसूल, तेरे बगैर हमको कयामत नहीं कबूल। दुनिया न मालो जर न विजारत के वास्ते, हम जी रहे हैं तेरी जियारत के वास्ते। ए आफ्ताब मतल हस्ती उभर कभी, ए चेहराए मिजाज दो आलम निखर कभी, ए अक्स हक फलक से इधर भी उतर कभी, ए रौनक नमूले हमारी खबर कभी। किस्मत की सरे नूश को टोके हुए हैं हम, तेरे लिए मौत को रोके हुए हैं हम। अब बढ़ चला है जहनो दिलो जाम इस तराब, पैदा है शिश जहाद में इस आरे इनकलाब। अब मान पड़ रही है जमाने की आब उताब, अब रुखे हसी से उठा तू भी अब नकाब। हर सू यजीदियत की कदूरत है इन दिनों, हर सू यजीदियत की कदूरत है इन दिनों। मौला तेरी शदीद जरूरत है इन दिनों, नस्ले सितम है दरपा आजार, अब तो आ। फिर रहे हैं जुल्म के दरबार, अब तो आ। फिर आग फिर वही दरो दीवार, अब तो आ। काबे पर फिर है जुल्म की यलगार, अब तो आ। और आखिर में के दिन ढल रहा है वक्त को ताजा उड़ान दे, दिन ढल रहा है वक्त को ताजा उड़ान दे। आ ए इमाम असर हरम में अजान दे। कादिन हजरत, जैसे कि आकाए दो जहान मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि हर वो शख्स जिसने इमाम वक्त यानी आखिरी इमाम जो इमाम ज़माना अजलल्लाह ताला फरजम शरीफ, अगर उन हस्ती की मार्फत ना पाई तो गोया वो जाहिलियत की मौत मर गया। ये सबसे पहले तो शुक्रगुजारी की बात की ये रात हमें फिर नसीब हुई, जैसा कि मैंने प्रोग्राम के शुरू में कहा। और दूसरी बात ये कि हमें हमारे दिलों में कम अज़ कम ये बात यकीनी है कि हमारे इमाम का ज़हूर नहीं हुआ, बल्कि बेशक नहीं हुआ, मगर हमारे इमाम हाजिर हैं, नाजिर हैं, हमें जानते हैं, हमें पहचानते हैं, हमें देखते हैं, हाजिर भी हैं, नाजिर भी हैं, हमें सुनते हैं, हमें देख रहे हैं। बस सिर्फ मसला ये है कि हम उनको नहीं देख पाते और हम उनके मौजूदगी का जो एहसास है वो नहीं कर पाते। अल्लाह सुभाना व तआला से हम ये दुआ करते हैं। दुआ करना बहुत ज़रूरी है और आज की रात तो ये रात ही ऐसी है कि जब हमें बहुत सी दुआएं करनी है और बारहा दुआएं करनी है, मगर क्या दुआ करना ज़रूरी है या हमें कुछ अमलन भी करना पड़ेगा, ये एक बहुत ज़रूरी सवाल है। देखिए, अक्सर ये सवाल किया जाता है कि इमाम की का इंतज़ार किस तरह से किया जाए, इमाम की मार्फत कैसे हासिल की जाए। एक आलिम दीन से किसी ने पूछा कि इमाम की मार्फत किस तरह से की जाए, तो उन आलिम दीन ने ये बात कही। उन्होंने ये कहा कि आप जो भी कोई काम करें, जो भी कोई काम आप कर रहे हैं, आप ये सवाल अपने आप से करें। आप सुबह उठते हैं, आप जागते हैं, आप कहीं जाने के लिए तैयार हो रहे हैं, आप किसी काम का इरादा करते हैं, आप कोई बिजनेस करने लगे हैं, आप किसी जगह किसी चीज़ की तालीम हासिल करने लगे हैं, आप कहीं कोई किसी को सर्व करने लगे हैं, कोई भी काम आप करने लगे हैं, आप अपने आप से सवाल कीजिए कि क्या ये करने वाला काम जो है ये मेरे इमाम को पसंद आएगा, ये उनका पसंदीदा काम होगा या ये उनकी नापसंदीदगी का बाइस बनेगा। जब हम ये सवाल हर लम्हा अपने आप से करेंगे,
जब हम अपनी एक मुसलसल कॉन्वर्सेशन अपने आप के साथ करेंगे कि वैसे तो हमारे पास हमारे अजहान में हर वक्त लोगों के ख्याल चल रहे होते हैं, वो ऐसा करेगा, वो हमने उसके लिए किया तो वो खुश होगा, या हमने ये किया तो वो नाराज़ हो जाएगा, या हम अपने पेरेंट्स के लिए, अपने बच्चों के लिए तमाम चीज़ें सोच रहे हैं। मगर इस सोच को सिर्फ आप मुख्तस करें, इसको इमाम के साथ आप जोड़ लें, आप ये जोड़ें कि जो काम आप सुबह उठ के करने लगें, आप कोई भी काम स्टार्ट करने लगें, क्या उससे आपके इमाम राजी होंगे। ये कॉन्शियसनेस जो है, ये इमाम के साथ आपकी जो मार्फत है उसके अंदर बे इंतहा इजाफा करेगी। इमाम की मौजूदगी का एहसास, अल्लाह की हुज्जत की मौजूदगी का जो एहसास है, जब आपके दिलों में आएगा, जब हमारे दिलों में आएगा, तो हमारी जो मार्फत के दर्जात हैं वो इंशाल्लाह बढ़ते चले जाएंगे। अक्सर एक सवाल किया जाता है और उसके जवाब में बड़ा ही खूबसूरत शेर है जो मैं आपके साथ शेयर करूंगी। अक्सर ये सवाल किया जाता है कि पर्दा गैबत में रहकर इमाम इंसानियत की हिदायत कैसे कर सकते हैं, कैसे इंसानों को हिदायत दे सकते हैं। ये इतनी इंटरेस्टिंग बात है। अक्सर लोग कहते हैं कि आप इमाम की गैबत के ऊपर जो है वो बिलीव करते हैं, तो इमाम गैबत में कैसे रह सकते हैं। तो इसकी एक मिसाल हमें कुरान, अल्लाह सुभान व तआला कुरान में इस तरह से बयान करता है। कुरान में अल्लाह का इरशाद है कि हमने ईसा को आसमानों पर बुलंद किया और उन्हें हयात अता फरमाई, और ये हमारा ईमान है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो हैं वो मौजूद हैं, वो आसमान पर मौजूद हैं, हयात तवील उनको अता की, अल्लाह की खास अदा हुई, अल्लाह की इनायत हुई, और वो इमाम ज़माना अजल्लाहु ताला फरजहु शरीफ की जो एक फौज होगी वो उसके सोल्जर्स में से वन ऑफ दी आई वुड से चीफ ऑफ इमाम्स आर्मी वो होंगे। सो अगर ये हो सकता है, जब अल्लाह सुभान व तआला खुद अपने कुरान में बयान कर रहा है, तो इसके ऊपर एक शेर जो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करना चाहूँगी, तो वो जवाब शायद हमें मिल सके, हमारी सोचें और हमारे अजहान और हमारी अफकार जो हैं वो थोड़ी बेदार हो सके। ये उन लोगों के लिए जवाबन शेर है जो ये कहते हैं कि इमाम गैबत में रहते हुए इंसानियत की हिदायत किस तरह से कर सकते हैं। है खालिक की अदालत का तकाजा भी कि जान लेवा है कोई तो जान परवर भी हो, छुपके जब पर्दे में बहकाता है इबली से लई, है तकाजा अदल का पर्दे में एक रहबर भी हो। हमें इस बात का तो यकीन है कि अल्लाह से मोहलत लेकर जो शैतान लईन है, जो इबलीस है, उसको इस कदर मोहलत मिल चुकी है, इस कदर अल्लाह ने मोहलत अता कर दी उस लईन को कि जिसने अल्लाह की अतात ना की, उसके बावजूद अल्लाह ने उसकी इतनी रस्सी दराज कर दी, अल्लाह ने उसको इस कदर मोहलत दी कि वो जिसे चाहे जब चाहे उसके कान में विस्पर करके, उसके कान में बोल के, उसको वसवसे डाल के बहका सकता है। अगर वो शैतान लई बहका सकता है, उसको अल्लाह ने ये मोहलत दी है, तो क्या अल्लाह अपनी हुज्जत को, अपने इमाम को, ऐसी हस्ती को जो इंसानों के लिए हिदायत का बायस है, क्या ये मोहलत या क्या ये करम और फजल वो अपने एक ऐसे बंदे खुदा, अपने साले बंदे जो हादी हैं, जो रहबर हैं, क्या उनको अता नहीं कर सकते। हम इस बात के यकीन में तो हैं कि हर लम्हा हमें बहका रहा है शैतान, मगर इस बात का यकीन नहीं रखते कि गायब हैं हमारे इमाम, हम देख नहीं सकते, मगर वो मौजूद हैं, वो देख भी रहे हैं, वो हमारे हर अमल को देखते हैं। तो ये वो सारी चीज़ें हैं जो अगर हम सोचें और इसके ऊपर कोशिश करें तदब्बुर करने की, तो हमें एहसास हो। बस ये है कि हम इस एहसास से बाहर निकल जाते हैं कि इमाम ज़माना अजल्लाहु ताला फरजहु शरीफ हमें देख रहे हैं, हमारे हर अमल को देख रहे हैं। ख़वातीन हज़रात, एक और सवाल किया जाता है कि इमाम ज़माना अजल्लाहु ताला फरजहु शरीफ का इंतज़ार कैसे किया जाए। देखिए,
ये जो मार्फत की मंजिलें हैं, ये हर इंसान की अपनी, जितना आप किसी चीज़ के बारे में सोचना शुरू करते हैं, जितना जिस चीज़ के बारे के साथ कनेक्ट, जिस चीज़, जिस हस्ती के साथ, जिस जहाँ कहीं आप कनेक्ट कर जाते हैं, आप उसमें आगे से आगे, आगे से आगे बढ़ते चले जाते हैं। अब एक छोटी सी मिसाल कि हम इमाम का इंतज़ार कैसे करें, क्या सिर्फ अल अजल के नारे लगाकर हमने इमाम का इंतजार करना है, क्या सिर्फ हमने इमाम का इंतजार क्या कहते हैं इमाम ज़माना की सलामती, इमाम ज़माना की या दुआए फरज पढ़ के करना है, ये तमाम चीज़ें तो करनी है, मगर उसके साथ साथ अगर एक लम्हे के लिए एक मिसाल सोचें कि इमाम ज़माना अजलिल्लाह ताला फरजहू शरीफ की आमद करीब करीब है, अगर हमारे घर में कोई महफिल हो, कोई मिलाद हो, कोई मजलिस हो, कोई फंक्शन हो, कोई किसी की शादी हो, किसी की कोई बर्थडे हो, कोई भी किसी किस्म कोई और सारी बातें छोड़ी, किसी की दावत हो, तो हम क्या करते हैं? हम अपने घरों को साफ करते हैं, घरों की सफाई करते हैं, किचन को साफ करते हैं, वहाँ पर मज़े मज़े के खाने बनते हैं, हम देख रहे होते हैं कि हम अच्छे कपड़े पहन के तैयार हों, हम साफ़ सुथरे हों, हम प्यारे लग रहे हों, फिर उसके बाद हमारी कोशिश ये होती है कि जहाँ पर उस ख़ास मेहमान ने आके बैठना है उसको अच्छे तरीके से सजाया जाए, उसको साफ किया जाए, उसको डेकोरेट किया जाए। जिस तरह रमज़ान का महीना आने वाला है तो हम पहले से तैयारी शुरू कर देते हैं रमज़ान के आने की कि रमज़ान अल्लाह का मेहमान है, हम अपने घरों को सजाते हैं। सिमिलरली इमाम का इंतज़ार, अपने घरों को सजा कर, अपने दिलों को सजा कर, अपने दिलों से नफ़रत, हसद, कीना, बुग़्ज़, ये तमाम चीज़ें जो हैं उनको निकाल कर मौला की मोहब्बत, अल्लाह की मोहब्बत, अल्लाह की अताअत, अल्लाह की कुर्बत अपने दिल में डाल कर, जब हम अपने अपने दिल में इसको डाल कर तो हम आगे बढ़ते हैं, उनका इंतज़ार करते हैं। तो इमाम कहते हैं कि अगर जितना तड़प आपके अंदर होगी इमाम को मिलने की, उतनी ही तड़प इमाम को होगी आपके आपसे मिलने की। और इमाम अजल्लाहु ताला फरजहू शरीफ का एक अपना जुमला है, इमाम इरशाद फरमाते हैं कि जिस तरह तुम्हें पानी की तिश्नगी का एहसास होता है, पानी के लिए जैसे तुम बेकरार होते हो, अगर वैसे ही तुम हमारे लिए बेकरार हो जाओ, हमारे लिए वैसे ही महसूस करो तिश्नगी और बेकरार हो जाओ, तो हम खुद आ जाएंगे। अब सवाल ये है कि क्या हम इमाम के इंतज़ार में क्या तिश्नगी रखते हैं, क्या हम इमाम के इंतज़ार में तड़प रहे हैं, क्या हम इमाम के इंतज़ार में बेकरार हैं? तो इमाम का इंतज़ार किस बात का इंतज़ार कि इमाम आने वाले हैं। इमाम के जब कोई आने वाला होता है तो हम अपने, जैसा कि मैंने पहले कहा, घरों को सजाते हैं, अपने आप की सफाई करते हैं। क्या हमारे कुलूब, क्या हमारी अफकार, क्या हमारी सोचें, क्या हमारे किरदार इमाम को वेलकम करने के लिए तैयार हैं? या अब सवाल ये है कि इमाम को जाना जाए, इमाम को पहचाना जाए, उठते बैठते जागते सोते इमाम से गुफ्तगू की जाए, यकीन कीजिए जब आप उस हायर एनर्जी, डिवाइन एनर्जी के साथ कनेक्ट होते हैं, फिर आप स्ट्रॉन्ग होना शुरू हो जाते हैं, फिर आपके अंदर पावर आ जाती है लोगों के साथ डील करने की, जो इतनी आजकल हमें स्पिरिचुअल डिजीजेज हैं, इतनी जो मुश्किलें, इतनी जो परेशानियाँ हैं, उनसे आपका तमाम मामला जो है, हम ये तो कहते हैं कि फिदा का उम्मी या अभी या इमाम, हम कहते हैं हमारे माँ बाप आप पे कुर्बान, हमारा जान माल आप पे कुर्बान, हमारी औलाद, हमारा जर, हमारा माल, हर चीज़ आपके ऊपर कुर्बान इमाम। मगर हम अपने इमाम को किस हद तक जानते हैं, हम किस तरह से उनका इंतज़ार कर रहे हैं, हम किस तरह से अपनी मोहब्बत उन से उनका इजहार कर रहे हैं, क्या हमारी सोचें ऐसी हैं कि अगर हमारी सोच जो तक, जो यकीनन हमारी सोचों तक रसाई है हमारे मौला की, हमारे आमाल देख रहे हैं कि हमारे आमाल ऐसे हैं कि हम मौला को, मौला
के सामने अगर हमें ये मालूम हो कि मौला हमें देख रहे हैं, तो हमारा रहन सहन, बात, गुफ्तगू, किरदार किस कदर मुख्तलिफ हो जाए। एक कैमरा अगर हमारी तरफ हो जाए, जिस तरह से अब ये कैमरे पे मैं आपसे बात कर रही हूँ, जब ये कैमरे के सामने आना होता है तो हम तैयार होते हैं, हम कहते हैं हमारा हिजाब ठीक हो, हमारी गुफ्तार ठीक हो, हम अच्छे लहजे में बात करें, नॉर्मली हम घर में नॉर्मल तरीके से भी बात करें, मगर इस कैमरे के सामने आप अपने इमेज का कितना ख्याल रखते हैं कि अच्छे तरीके से बात की जाए, अच्छी गुफ्तगू की जाए। तो आप ये देखिए कि एक कैमरा हर लम्हा हमारे कमरों में, जहां कहीं हम जाते हैं, वो इमाम की आंख का कैमरा हर लम्हा हमारे साथ है। क्या हम उसके एहसास में हैं? आखिर में ये आज की जो रात है, वक्त ज़्यादा नहीं लूँगी, हम सब के लिए इबादत की रात है। इबादत हमने करनी है, अल्लाह का जिक्र करना है, अल्लाह से फरियाद करनी है, अल्लाह के हुजूर आका का वास्ता देकर दुआएं करनी है कि मौला आपको अपने वारिस का वास्ता, आपको इमाम ज़माना का वास्ता, आपको साहिब असर व ज़मान का वास्ता, कि ए मालिक आप हमारी मुश्किलों को आसान करें, जो परेशानियां हैं हमारे दिलों की, हमारी जिंदगियों की, हमें उनको आसान, खुद से आसान करने की भी तौफीक दे। वो प्रॉब्लम्स, वो इश्यूज जो हमने खुद सेल्फ क्रिएटेड हमारे इश्यूज हैं, जिनको हम अपनी सोचों के रुख के बदलने से ठीक कर सकते हैं, अल्लाह हमें तौफीक दे कि हम उनको ठीक कर सकें। आज की रात इबादत की रात है, आज की रात मांगने की रात है, आज की रात मार्फते इमाम ज़माना मांगने की रात है, आज की रात अल्लाह से गुनाहों की माफ़ी मांगने की रात है। हम नहीं जानते कि अगले साल कौन होगा कौन नहीं होगा, हम नहीं जानते कि आने वाले वक्त में कैसे लम्हाते हैं। अल्लाह से हिदायत मांगिए, अल्लाह से उसकी कुर्बत मांगिए, अल्लाह से उसकी रज़ा मांगिए। आज की रात पैसा, दौलत, शोहरत, नाम, ये दुनियावी चीजें नहीं मांगे, अल्लाह से मार्फत इमाम मांगे। एक आज की रात, क्योंकि मैंने जैसे बताया कि बड़ी अहम और बहुत ही इम्पोर्टेंट रात है, तो आप आज की रात तवस्सुल कीजिए। मैं तवस्सुल के हवाले से एक छोटा सा वाक्य आपको बताना चाहूंगी। एक शख्स था, एक बच्चा था, नौजवान लड़का था, वो एक बहुत ही बड़े आलिम दीन थे, उनके साथ ट्रैवल कर रहा था। तो जैसे ही नमाज का वक्त आया, वो अच्छा देखने में, वो जवान जो था, वो जो नौजवान था, वो देखने में बहुत ही मॉडर्न, बड़ा जेल शेल लगा के बालों को उसने तैयार किया हुआ था, जीन्स और वो सब, जिस तरह से आजकल के यंग लड़के आउटगोइंग जो होते हैं, वो उस तरह से बहुत ही लुक्ड लाइक अ वेरी मॉडर्न सॉर्ट ऑफ अ बॉय। तो जैसे ही नमाज का वक्त आया, उसने जो आलिम दीन से उनसे माजरत की, उन्होंने कहा मुझे थोड़ा सा वक्त दीजिए, मैं अव्वल वक्त नमाज पढ़ने जा रहा हूँ। जब वो पढ़ के वापस आया, उन्होंने भी नमाज पढ़ी। जब दोनों ने नमाज पढ़ी, वापस आया, थोड़ी देर के बाद जब दोबारा नमाज का वक्त हुआ, तो फिर वो शख्स, उसने कहा कि मैं अव्वल वक्त का नमाजी हूँ, मैं जा माजरत चाहता हूँ, कोई गुफ्तगू कर रहा था। उन्होंने कहा मैं नमाज पढ़ के आता हूँ। दोनों ने इकट्ठे नमाज पढ़ी। आलिम दीन ने उस शख्स से सवाल किया कि बेटा तुम देखने में तो बहुत ही, तुम्हारा जो हुलिया है वो तो बहुत मॉडर्न सा है, मुझे लगा कि तुम आजकल के जो जवान होते हैं, जो केयरलेस होते हैं और जिनको बिल्कुल दीन का पता नहीं होता, तुम उस तरह से होगे, और मुझे देख के बहुत खुशी हुई कि तुम इस कदर मतलब नमाज के लिए तुम्हारी इतनी शिद्दत की मोहब्बत है, तो इश्क मैंने तुम्हारे लिए, तुम्हारे अंदर देखा, और देखने में तुम्हारा हुलिया टोटल डिफरेंट है। तो उसने फिर वो वाक्या बताया। उसने कहा कि मैं फ्रांस पेरिस में मैं पढ़ाई कर रहा था और डिग्री के लिए गया हुआ था, और वहाँ जाने से पहले मैं अव्वल वक्त का नमाजी था। जब मैंने दुनियावी पढ़ाई शुरू की तो इतना टाइम टेकिंग था मेरे लिए कि मैं कभी पढ़ता था नमाज, कभी नहीं पढ़ता था, रातों को बैठ बैठ के पढ़ता था, तो जो था दिन में नहीं आँख खुलती थी। बहरहाल इसी तरह से मामला चल रहे थे, मेरी डिग्री मुकम्मल तकरीबन हो गई, मेरा तकरीबन आखिरी पेपर था, मैं आखिरी पेपर के लिए जा रहा था। तो मैं अपने घर से, जो मेरा कॉलेज था जहाँ पर मैं पढ़ रहा था, मैंने जो जगह थी वो बहुत महंगी थी, मैं अफोर्ड नहीं कर पाता था कि मैं अपने जहाँ रहता हूँ, जहाँ मैं पढ़ता हूँ उसके करीब मैं घर ले सकूँ। तो मैंने उसके इर्द गिर्द जो इलाका था, तकरीबन दो
घंटे के फासले के ऊपर मैंने वहाँ पर सबर्ब्स में, उस इलाके के सबर्ब्स में मैंने एक छोटा सा घर लेके मैं वहाँ पर रह रहा था, जो जरा सस्ता था। तो सुबह जब मैं कॉलेज जाता था, यूनिवर्सिटी जाता था, तो सिर्फ एक बस थी पूरे दिन में, क्योंकि वो जरा थोड़ा दूर था उस जगह से, तो सिर्फ एक बस थी जो दिन में जाया करती थी मेरे यूनिवर्सिटी की तरफ। जब मैं सुबह, मेरा आखिरी पेपर था, जब मैं सुबह आके बस में बैठा, नॉर्मल रोज़ाना की तरह बस चली। रास्ते में कुछ आधा रास्ता गुजरा, आधे रास्ते के बाद वो बस जो है वो रुक गई, कोई मसला आ गया उसके अंदर, कोई टेक्निकल इशू आ गया। तमाम बच्चे जो हैं वो बस से बाहर निकले। एक इस तरह भी कैफियत थी कि उसका पेपर है, आखिरी पेपर है, लेट हो रहा है, वक्त जैसे जैसे गुजरता गया उसको ये लगा कि अब इसने सारे पेपर्स दे दिए, एक आखिरी पेपर, डिग्री का आखिरी पेपर है, और अगर वो नहीं देता तो ना जाने उसको वो डिग्री मिले ना मिले, और उसके 2-2.5 साल जो भी उसने लगाए थे वो सारे विल गो डाउन द ड्रेन। कहते हैं कि मैं इस कदर इस्तराबी कैफियत में था कि मैंने ज़मीन पर बैठ गया सड़क पर, और मैंने अपनी दोनों जो मेरे घुटने थे, उन दोनों घुटनों, अपनी टांगों के बीच में मैंने अपना सर रखा और मैंने गुफ्तगू करनी शुरू की इमाम ज़माना, इमाम वक्त से मैंने गुफ्तगू करनी शुरू की। मैंने इमाम वक्त को मुखातिब करके उनसे तवस्सुल किया और मैंने कहा, या इमाम, मैं बहुत मुश्किल में हूँ, और मैं अगर मैं टाइम पे वक्त पे ना पहुँचा, मेरे पास वक्त नहीं है ज़्यादा, और अगर मैं वक्त पर ना पहुँचा तो मेरी पूरी 2 साल की मेहनत जो है वो ख़त्म हो जाएगी और मुझे मज़ीद और बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। बहरहाल ये गुफ्तगू कर रहा था और उसने इमाम ज़माना से, इमाम वक्त से ये फरियाद की, ये दुआ की कि ऐ मौला, मैं आपसे वादा करता हूँ कि आज के बाद मैं अपनी हर नमाज अव्वल वक्त पढ़ूँगा। मैं माजरत चाहता हूँ कि मैं अपनी दुनियावी किताबों की वजह से, दुनियावी इल्म और डिग्री की वजह से अपनी नमाजों को पसे पुश डालता रहा, मैं आपसे उसके लिए माजरत चाहता हूँ, और मैं आपसे ये वादा करता हूँ कि आज के बाद मेरी कोई नमाज जो है वो डिले नहीं होगी, वो कज़ा नहीं होगी, और मैं अव्वल वक्त नमाज पढ़ा करूँगा। एक बहुत बड़ी कमिटमेंट। कहता है कि ये बात मैंने अभी कही है कि एक शख्स जो है वो ड्राइवर के पास कोई कहने लगा कि ड्राइवर से कहने लगा मुखातिब करके कि तुम जाओ गाड़ी चलाओ और बस चलाओ और अब ये बस चल पड़ेगी। तो ड्राइवर को समझ नहीं आया, बहरहाल ड्राइवर गया, उसने स्टार्ट की, बस स्टार्ट की और स्टार्ट हो गई। और कहते हैं कि एकदम से जिस वक्त बस स्टार्ट हुई तो तमाम जो लोग थे वो एकदम बस की तरफ, जो बस का दरवाज़ा था उसकी तरफ लपके। तो वही शख्स जिसने कहा था कि बेटा जाके तुम बस स्टार्ट करो, वो शख्स इस बच्चे के पास आया, वो शख्सियत इस बच्चे के पास आया और कहने लगा कि जो तुमने वादा किया है उस वादे को मत भुलाना। ये बात की, वो लड़का जो है जल्दी में था, वो कहता है मैं आके बैठा हूँ और बस चली है। थोड़ा दूर जाके मैंने देखा कि वो शख्स जो है, जब उसने पीछे मुड़ के देखा तो वहाँ कुछ कोई शख्स नहीं था, और एकदम वो ये सोचने लगा कि ये बात जो वादा मैंने किया, ये तो मैंने अपने दिल के अंदर किया, ये दूसरे शख्स को कैसे मालूम हुआ। तो किस तरह से आप देखिए कि जब आप अल्लाह की हुज्जत के साथ तवस्सुल करते हैं, जब इमाम वक्त के साथ तवस्सुल करते हैं, तो किस तरह से इमाम वक्त आपकी मदद करते हैं। तो वो शख्स, वो जो लड़का था, उसने, वो जो आलिमे दीन थे, उनसे ही कहा कि वो दिन और आज का दिन, बेशक आपको लगता है कि मैं बहुत मॉडर्न हूँ, मगर मैं अपना किया हुआ वादा मैं निभाता हूँ, और मैं बहुत इश्क और मोहब्बत के साथ जो नमाज है वो अव्वल वक्त। हम अपनी ज़िंदगियों के अंदर अपने आप से इस बात का वादा करें कि हम अपनी ज़िंदगी में कोई तब्दीली लेकर आएंगे। हम सब इमाम ज़माना को याद करते हैं, फरियाद करते हैं कि या इमाम जल्द अज जल्द तशरीफ लाइए, आप आएंगे तो अदल होगा, आप आएंगे तो ये दुनिया जन्नत बनेगी, आप आएंगे तो अदल कायम होगा, अदालत होगी, ये दुनिया जन्नत बन जाएगी। मगर सवाल ये पैदा होता है कि इस इंतज़ार में हमारी क्या जिम्मेदारी है, इस इंतज़ार में हमने कैसे अदल कायम करना है। दिलों के अंदर से बोगस, गंदगी, कीना, झूठ, हसद और ये तमाम चीज़ें निकालकर लोगों के लिए मोहब्बतें अपने दिलों में डालनी है, यही तैयारी है, यही तैयारी है जो हम सबको मिलकर करनी है।
और ये सबसे अहम तैयारी है। याद रखिए कि हर किसी ने, हम जब इमाम की फौज का सुनते हैं ना, तो हमें यूं लगता है जैसे करबला के मैदान में जिस तरह से जंग हुई थी उस तरह की कोई फौज होगी। ऐसा नहीं है। इमामे जमाना, इमामे वक्त को आज के दौर के डॉक्टर्स की जरूरत है, इमामे जमाना के को आज के वक्त के इंजीनियर्स की, टीचर्स की, एंटरप्रेन्योर्स की, बिजनेसमैन की। हर इंसान अपनी अपनी जगह पे जो काम कर रहा है, जो काम कर रहा है, माएँ अगर हैं तो माएँ भी इमाम की, इमाम के लश्कर का, इमाम की फौज का हिस्सा बन सकती हैं अपने बच्चों की अच्छी ट्रेनिंग करके, उनको अच्छे रास्ते पर डालकर, उनको मौला की मार्फत देकर, उनको एक माशरे का बेहतरीन इंसान बनाकर, उनको अखलाकी अकदार सिखाकर। हर किसी ने तलवार पकड़ कर, हर किसी ने बंदूकें पकड़ के थोड़ी जंग करनी है। ये जो इमाम का जो दौर है, ये बहुत मॉडर्न दौर है। इस दौर में हर इंसान, चाहे कोई बाल काटने वाला क्यों नहीं है, हर इंसान का अपना अपना कॉन्ट्रीब्यूशन है। हर इंसान किसी भी फील्ड में काम कर रहा है, वो अपने काम को अगर ईमानदारी से, सच्चाई से और दयानतदारी से अगर कर रहा है, तो वो इमाम के लश्कर का सिपाही है। अगर वो अपने दिन का आगाज कर रहा है इमाम को याद करके, अपना किसी को इवन मुस्कुराहट दे रहा है, किसी के लिए आसानी का बायस बन रहा है, और ये सोच के कर रहा है कि मौला मैं चाहता हूँ कि मुझे आपकी कुर्बत मिले, आप इमाम के लश्कर में शामिल हैं, आप किसी के लिए आसानी पैदा करें, आप अपने घरों के अंदर जो जंगो गदर मचा होता है रिश्तों के अंदर, उनके अंदर आसानियों का बायस बन जाए, मोहब्बतें बांटना शुरू कर दें, लोगों के लिए आसानी का बायस बने, लोगों के लिए मुश्किलें क्रिएट करने की बजाय आसानियां पैदा करें। ये भी जन्नत है, ये भी इमाम के आने की तैयारी है। एक अच्छा खाना खाते हैं, साथ किसी को खिलाइए, ये भी इमाम के लश्कर में शामिल होने वाले मोमिनीन की निशानी है और उनकी एट्रीब्यूट है, ये उनकी ये सिफ्ट है। हमें लगता है कि हम बहुत बड़े बड़े काम करेंगे, सिर्फ कॉन्शियस हो जाइए। कोई भी काम करने से पहले मार्फत इमाम क्या है, कोई भी काम करते वक्त ये सोच लें कि क्या इस काम से मेरे मौला राज़ी होंगे, क्या मेरा अल्लाह इस काम से राज़ी होगा, क्या मेरा ये अमल अल्लाह और इमाम की कुर्बत का बायस बनेगा या उनकी नापसंदगी का बायस बनेगा। जब हम ये सोच के अपनी ज़िंदगी गुजारेंगे, जब जो भी कोई काम आप कर रहे हैं, बस हाँ ये ज़रूरी है कि वो जो काम भी आप कर रहे हैं वो हक हलाल का काम हो। अगर आप स्मगलिंग कर रहे हैं और उसमें आप ये सोच के कर रहे हैं कि मैंने इसमें बड़ी दयानतदारी करनी है, तो ऑब्वियसली यू हैव टू थिंक। अगर आप किसी का हक मार रहे हैं तो आपको सोचना पड़ेगा। अगर आप किसी को उसका हक नहीं दे रहे तो आपको सोचना पड़ेगा। अगर आप किसी के साथ ना हक करें तो आपको सोचना पड़ेगा कि ये इमाम का नापसंदीदा अमल है। क्या हमें आसानियाँ पैदा करनी है, हमें हर चीज़ का हक अदा करना है। हमें ये तो कहते हैं कि हमारे क्या हकूक हैं, मगर लोगों के क्या हकूक हैं, वो जब आप देंगे, अपने घरों को जन्नत बनाएंगे, अपने दिलों की सफाई करेंगे, अपने दिलों को डेकोरेट करेंगे, अपने इमाम की मौजूदगी के एहसास में रहेंगे, तो अल्लाह सुबहाना व तआला की कुर्बत के एहसास में आएंगे। लोगों के साथ मुकाबला नहीं करना। कोई आपके साथ बुरा करता है, दरगुजर कीजिए। कोई आपको आपकी बुराई करता है, ये उसकी बीमारी है। अगर आपसे कोई हसद करके आपके खिलाफ कोई बातें करता है, ये उस शख्स की बीमारी है, उसके लिए दुआ कीजिए। जो लोग बीमार होते हैं उनसे लड़ा नहीं जाता, जो लोग बीमार होते हैं उनसे, उनके लिए दुआ की जाती है। द लीस्ट दैट यू कैन डू इज यू नीड टू हेल्प देम बाय गिविंग देम दुआस। अल्लाह सुबहाना व तआला हमें सच्चा ईमान वाला और ऐसा इमाम के नासरीन में बना रखे कि हम अपने घर से इस अमल का आगाज करें, हम अपने घर से, अपने घर में सुकून देने वालों में हो सकें, आसानियां एक्सेप्ट करने वालों में हो सकें, लोगों के लिए मुश्किलें नहीं बल्कि आसानियों का बायस बने, और अपनी
फिक्रों को, अपनी सोचों को मुतमस्सिक कीजिए इमाम ज़माना जल्लल्लाहु ताला फ़रजहू शरीफ के साथ। जब आपकी सोच सिर्फ इमाम के साथ हो जाएगी, मुतमस्सिक मिल जाएगी अल्लाह की याद में, इमाम ज़माना की याद में, तो जिस वाइब्रेशन के साथ जहाँ पर आपकी तार जुड़ेगी, अगर आप किसी नेगेटिव इंसान के बारे में सोच रहे हैं हर वक्त, तो आप नेगेटिविटी के साथ कनेक्ट रहेंगे और फिर आप नेगेटिव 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 अपनी ज़िंदगी को बनाते जाएंगे। जब आपकी जहन में, आपके अजहान में, आपकी याद में अल्लाह और उसकी हुज्जत होगी, तो आपकी ज़िंदगियाँ आसान होंगी। अच्छा सोचें, अच्छा सोचें उनके लिए जो आपके लिए अच्छा सोचते हैं, मगर ज़्यादा अच्छा सोचें उनके लिए जो आपके लिए बुरा सोचते हैं। उनको आपकी दुआओं की ज़रूरत है, हमारी दुआओं की ज़रूरत है। अल्लाह हमें ये तौफीक दे इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की तरह, कि जिस तरह से उनके भाई को जिन्होंने कत्ल किया, जो ज़र्फ इमाम ने उस लईन के साथ रखा, उसको पानी पिलाया, उसको गले से लगाया, उसको खाना खिलाया, अल्लाह हमारे जो ज़र्फ हैं उनको भी इतना बुलंद करे कि जो हमारे साथ बुरा करें, हम उनके साथ और अच्छा करें, और अच्छा करें कि वो हैरान और परेशान हो जाए, कि हमारे दुश्मन हमारी अच्छाई देख के हमारे दोस्त हो जाएं और नादम हो कि हमने ऐसे शख्स के साथ जो इतना बेहतरीन किरदार का है, हमने उसके साथ ये जुल्म क्यों किया, हमने उसके बारे में बुरी बात क्यों की, हमने उसके बारे में बुरी बात क्यों लिखी, हमने उसके बारे में इतना गलत क्यों सोचा, जबकि ये तो हमारा हमारा अच्छा सोचने वाला था, ये तो हमारे लिए अच्छा करने वाला था। अल्लाह हमें तौफीक दे कि हम हर किसी के लिए आसानियाँ और खुशियों का बायस बने। मोहतरम हजरात, आई नो आप मेरे साथ हैं, बेइंतहा शुक्रिया आपका। एंड आई नो ये इबादत की रात है, अपने से पहले लोगों के लिए दुआ कीजिए, अपने से पहले लोगों के लिए खुशियाँ आसानियाँ मांगिए और उनको दुआओं में याद रखें। अल्लाह आपकी तमाम दुआओं के ऊपर मोहर खुद ब खुद लगा देगा। ये रात ही आज इतनी खुशी की रात है, आप जो मांगेंगे वो भी मिलेगा, जो आप नहीं मांगेंगे वो भी आपको मिलेगा। अल्लाह सुभान व तआला हमें लोगों के लिए खुशियाँ और आसानियों का बायस बनाए। अपना बहुत ख्याल रखिए, इमाम की मौजूदगी के एहसास में रहिए और अपनी याद को, अपने अजहान को, अपनी फिक्रों और सोचों को, अपने ख्यालात को सिर्फ इमाम के साथ मुतमस्सिक कीजिए, जोड़ लीजिए, फिर देखिए आपकी ज़िंदगी में कितनी खूबसूरत तब्दीली आएगी। आमीन या रब्बुल आलमीन।